लगता नहीं है कि लेंटर का काम आज भी हो जाएगा। और हाँ, आज मैं जा रहा हूँ ऑफिस। गाइस, मौसम खराब है, तो मशीन भी आ रखी है। लेंटर का काम हो जाना चाहिए था। अब पता नहीं कितने दिनों में होगा ये, 1 दिन, 2 दिन, 3 दिन।